गुग्गा पीर वेलफेयर सोसाइटी रेलवे फाटक अड्डा होशियारपुर की तरफ से हर साल की तरह इस साल भी जरूरतमंद गरीब लड़कियों के 13वें सामूहिक विवाह समारोह का आयोजन किया गया, जिनके आनंद कारज गुरुद्वारा द्वाबा श्री गुरु सिंह सभा अड्डा होशियारपुर चौक जालंधर में करवाए गए, जिसमें दैनिक सवेरा के मुख्य संपादक शीतल विज, विधायक रमन अरोड़ा, पूर्व CPS KD भंडारी ने मुख्य अतिथि के रूप में शामिल होकर नवविवाहित जोड़ों को आशीर्वाद दिया। इस विवाह समारोह में जरूरतमंद लड़कियों को जरूरत संबंधी सभी प्रकार का घरेलू सामान भी दिया गया। इसके अलावा बारातियों के लिए लाजवाब व्यंजनों का प्रबंध भी किया गया। इस मौके पर सोसाइटी के प्रधान राजेंद्र पाल वर्मा, महासचिव मक्खन सिंह, कैशियर सतीश मल्होत्रा, उप प्रधान सुशील मदान, उप चेयरमैन जीवन कुमार हैप्पी, सुरेंद्र कपूर, वरिंद्र कपूर, नितिन भंडारी, मुकुल मधियानी, प्राण मल्होत्रा, नवीन सेठ, दिलीप कुमार, संजीव खुशबू, चंद्रमोहन सोनू, हरमेल सिंह, राजन कुमार, कुणाल, वरिंदरजीत सिंह भी मौजूद रहे। जालंधर से हलचल के लिए कैमरामैन पवन कनोजिया की रिपोर्ट। हर साल दी तरह असी जरूरतमंद बच्चियां ने व्याह करने ऐ सब मौजी दी मेहरबानी है। जे कई असी करदे आ असी नहीं करदे, ऐ सब करदी कराने विच असी करी जाने आ। पता क्यों मशहूरी साडी इन्हां ने कीती है। अगले साल असी 21 कुड़ियां दे व्याह करने आ बौजी दी बदौलत। 21 कमल भी इन्हां कोल लैने में जय गुग्गा पीर इन्ना जोड़िया आया। इस तो उत्ते कोई जलंधर है ही कोई शहर शहर जलंधर बासी शीतल बीज ने जोड़े आया, वो कोई काम नहीं कर सकता। नाल महारानी ने ना अपार कृपा की है जी। पूरे जलंधर शहर दे जिन्ने मंदिर ने सारे नु इक माला च परोया है। ਕਿਤੇ ਵੀ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਕਿਤੇ ਵੀ ਧਾਰਮਿਕ ਸਮਾਗਮ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲ ਪਹਿਲੇ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਆਪਣਾ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਦਿੰਦੇ ਹੈ ਅਤੇ ਉੱਥੋਂ ਦੀ ਪਬਲਿਕ ਦਾ ਆਪ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਲੈਂਦੇ ਹੈ। ਇਹ ਜਿੰਨਾ ਨੀਵਾਂ ਹੋ ਕੇ ਚੱਲਦੇ ਆ ਮਹਾਰਾਣੀ ਉਨਾ ਹੀ ਕਿਰਪਾ ਕਰਦੀ ਪਈ ਹੈ। ਅੱਜ ਗੁੱਗਾ ਪੀਰ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਦਰਬਾਰ 'ਚ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਾਦੀ ਵਿਆਹ ਦਾ ਸਮਾਗਮ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ, ਉੱਥੇ ਸ਼ੀਤਲ ਬਾਊ ਜੀ ਨੇ ਆ ਕੇ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਦਿੱਤਾ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਅਪਾਰ ਕਿਰਪਾ ਮਹਾਰਾਣੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਰੱਖੇ, ਰਹਿੰਦੀ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਨਾ ਰਵੇ ਤੇ ਤੰਦਰੁਸਤ ਰਹਿਣ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ, ਹਰ ਸਾਲ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਦਿੰਦੇ ਰਹਿਣ। ਜੈ ਮਾਤਾ ਦੀ, ਮਾਂ ਬਗਲਾ ਮੁਖੀ ਅਪਾਰ ਕਿਰਪਾ ਇਹਨਾਂ ਤੇ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਤੇ ਹੋਰ ਕਰਦੀ ਰਵੇ। ਜੈ ਮਾਂ ਬਗਲਾ ਮੁਖੀ। ਧਾਰਮਿਕ ਸਮਾਗਮ ਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹ, ਜੇ ਆਪਾਂ ਗਿਣੀਏ ਤੇ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਬਹੁ ਜੀ ਆ ਸ਼ੀਤਲ ਬਿੱਜ ਜੀ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਹਰ ਮੰਦਰ ਨੂੰ, ਛੋਟੇ ਮੰਦਰ ਤੋਂ ਲਾ ਕੇ ਵੱਡੇ ਮੰਦਰ ਨੂੰ ਇੱਕੋ ਹੀ ਧਾਗੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਰੋ ਕੇ ਰੱਖਿਆ, ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਧਾਰਮਿਕ ਭਾਵਨਾਵਾਂ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਧੀਆਂ ਵਾ। ਮਹਾਮਾਈ ਅੱਗੇ ਅਰਦਾਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਇਹਨਾਂ ਉੱਤੇ ਮਿਹਰ ਬਣਾਈ ਰੱਖੇ, ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਇਹ ਧਾਰਮਿਕ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਰਹਿਣ। ਅੱਜ ਗੁੱਗਾ ਪੀਰ ਦੀ ਕਮੇਟੀ ਹੁਸ਼ਿਆਰਪੁਰ ਸਾਡੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਮਾਣਯੋਗ ਸਾਰੀ ਕਮੇਟੀ ਐਪੀ ਜੀ, ਗੁੱਗਾ ਪੀਰ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਜੀ ਸਾਡੇ, ਇਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦੀ ਹਾਂ ਮੈਂ ਕਿ ਹਰ ਸਾਲ ਗਰੀਬ ਲੜਕੀਆਂ ਦੀਆਂ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸ਼ਾਦੀਆਂ ਕਰਕੇ ਔਰ ਨਿਸ਼ਕਾਮ ਸੇਵਾ ਕਰਦੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ। ਇਹ ਉਹ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਇਹ ਉਹ ਪੁੰਨ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬੱਚੀਆਂ ਜਾਂ ਬੱਚੇ ਨਹੀਂ ਕੁਛ ਵੀ ਅਫੋਰਡ ਕਰ ਸਕਦੇ ਜਿਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਦੇ, ਔਰ ਬੱਚੀਆਂ ਸਿਰਫ ਦਾਜ ਦਾਨ ਕਰਕੇ ਰਹਿ ਜਾਂਦੀਆਂ। ਇਹ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਉਪਰਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਕਈ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਕਰਦੇ ਆ ਰਹੇ, ਔਰ ਸਾਡੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਜੀ ਸਵੇਰ ਤੋਂ ਸ਼ਾਮ ਤੱਕ ਇਸੇ ਕੰਮ 'ਚ ਲੱਗੇ ਰਹਿੰਦੇ, ਔਰ ਸਾਰੇ ਸਾਲ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਮਿਹਨਤ ਹੈ ਉਹ ਅੱਜ ਦੇ ਦਿਨ ਦੇ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਹੀ ਰਹੇ ਹੋ। ਜੋ ਕੁਛ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮਿਹਨਤ ਹੈ, ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ਰਧਾ ਹੈ, ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਭਾਵਨਾ ਹੈ, ਉਹ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ। ਇਕੱਲੇ ਇਕੱਲੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਦਾਜ ਦਾਨ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਵਾਂਗ ਇਕੱਠਾ ਕਰਕੇ ਦਿੰਦੇ ਆ। ਮੈਂ ਪਰਮਾਤਮਾ 'ਚ ਅਰਦਾਸ ਕਰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸਾਰੀ ਕਮੇਟੀ ਨੂੰ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਤੰਦਰੁਸਤੀ ਦੀ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ 'ਚ ਰੱਖੀ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸਿਰ 'ਤੇ ਮਿਹਰ ਭਰੇ ਹੱਥ ਰੱਖੀ, ਅੱਗੋਂ ਵੀ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੱਧ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਧਰਮ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਦੇ ਰਹਿਣ। ਅਗਲੇ ਸਾਲ ਪ੍ਰਧਾਨ ਜੀ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਹੁਣ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਵੀ 21 ਕੁੜੀਆਂ ਦੇ ਵਿਆਹ ਅਗਲੇ ਸਾਲ ਕਰਨੇ ਆ। ਇਹ ਵੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਉਪਰਾਲਾ, ਔਰ ਹਰ ਸਾਲ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇਹ ਆਯੋਜਨ ਹੈ ਹਰ ਸਾਲ ਵੱਧ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਹੁੰਦਾ। ਮੈਂ ਦੇਖਦਾ ਆਉਂਦਾ ਹੈਪੀ ਜੀ ਕੋਲ ਹਰ ਵਾਰੀ ਇੱਥੇ,
इन्हों को चाह का कप पीना मैं ये बड़ा इस सा सत्कार इस करके करते साडे साथियों का भी और मैं इन्हों का भी बहुत धन्यवादी इन इन शादियों से भी बहुत सहयोग है और मैं मंगलामुखी मंदिर तो साढ़े आए हुए साढ़े बहुत सत्कार योग साडे वीर उन्होंने भी मैं बहुत धन्यवादी हाँ जज जी का उन्होंने साथियों जी का और आए नहीं साढ़े प्रधान जी अज जिन्होंने मंगलामुखी मंदिर का स्वरूप देखने वाला है और नवजीत जी ने जो अज की डेट के जलंधर शहर के बहुत पुण्य स्थान स्थापन किया जितों हर बंद आशीर्वाद प्राप्त होंगे जय मंगलामुखी महाराज जी के पावन पर्व के उ जो जरूरतमंद लड़कियों की शादी करवाने का जो उपराला करते बड़ा आसान नहीं है। मैं अपने वालों और बॉय शीतल वालों और मेरे बड़े वीर जज भाजी वालों पूरी समुची टीम वालों इन्होंने बहुत बहुत बधाई देना और जिस तरह कि अज तक कह रहे जी 112 जरूरतमंद लड़कियों की शादी करवा चुके और अज भी बड़ा वधिया उपराला कर रहे ये बड़ा सराहनीय काम है। मैं अपने जिन्हें भी मेरी आवाज़ में सुनते मैं सारे भैन भरावान को अपील करता भी इस पुन कार्य अपना सहयोग दो क्योंकि कन्यादान ही सब तो उत्तम दान है। इस दान दे अपना योगदान पा के अपने जीवन को सफल बनाइए और मैं अपने वालों भी कुछ राशि इन्हों चैक के थ्रू कल भिजवा देंगे और सरकार वालों भी इन्हों मदद दान का पूरा मैं भरोसा दवाना। अज मानयोग सीएम साहब आए थे मैं इस मुतलक उन्होंने गल भी करांगा और जिन्ना ज़्यादा तो ज़्यादा इन्हों की मदद कराने की पूरी कोशिश करा। बहुत ही खुशियां भरिया दिन है। खुशियां भरिया दिन का मतलब यह है कि अज गुग्गा पीर वेलफेयर सोसाइटी अड्डा हुशियारपुर चौंक वालों जो कि 21 लड़कियां दी विआह करवाया जा रहा है और जिदा कि अपने जलंधर के दैनिक सपेरा के संपादक श्री शीतल विज जी जी अगवाई दे हेठ ये जो वेलफेयर एसोसीएशन चलती है और ये बहुत ही एक वधिया उपराला आ उपराला ऐदा वधिया आ कि हरेक जो कि जरूरतमंद माँ बाप हुंदे ने उन्हां दीआं धीआं आ जो ठीक है विआह ते हर जो माँ बाप है अपनियां धीआं दा करदा आ ये जो विआह है गुग्गा पीर वेलफेयर सोसाइटी वालों कराया जाता है एक बहुत ही वधिया तरीके नाल विआह कराया जाता है जिदा कि असी विआहां दे विच जाके विआह अटेंड करते हैं हरेक चीज़ का स्टॉल लगा हुआ है और जरूरतमंद धियां नूं जो माँ बाप दिंदे ने वो जो है गुग्गा पीर वेलफेयर सोसाइटी के प्रधान साहब और उन्हां दी जो सारी टीम है वो दिंदी है।